पंखे लगे हुए हैं और बहुत अच्छी कंडीशन का फ्लैट है ये। 2 बीएचके है माया गार्डन में। वार्डरोब का काम हुआ है और जैसे कि आप देख सकते हैं वॉशरूम में टाइल वाइल और ये सारी चीज़ें हैं और अच्छी कंडीशन का ये फ्लैट है। और आप देख सकते हैं तीनों 2 रूम में एसी और एक दीवार पे थोड़ा सा सीलिंग आई, ये सीलन आई हुई है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। और